भारत की सबसे लंबी ट्रेन शेषनाग है, जिसकी कुल लंबाई 2.8 किलोमीटर है। इस ट्रेन को 4 मालगाड़ी को एक साथ जोड़कर तैयार किया है। इसमें कुल 251 डिब्बे हैं और इसे खींचने के लिए बीच में 4 इलेक्ट्रिक इंजन लगाए गए हैं। साथ ही भारत की सबसे तेज दौड़ने वाली ट्रेन गतिमान एक्सप्रेस है। यह हजरत निजामुद्दीन से आगरा के बीच 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ती है। वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।